स्वागत है आप सभी को मेरे नानाज हाउस पार्ट 6 में। और आप सभी को दिल से शुक्रिया मेरे वीडियो में बने रहने के लिए। तो आज यहाँ धूप में रख दिए पापड़, और पापड़ बनाने का रेसिपी चाहिए तो ज़रूर कमेंट में बोलिएगा। और मेरी मम्मी को लेना था स्लीपर्स फॉर डेली वेयर के लिए। एंड उसके बाद मैं कर लेती हूँ लंच। गर्मी बढ़ रही है दोस्तों, और आप सब खुद को ट्राई कीजिएगा हाइड्रेटेड रखने के लिए। मैं भी अपने खाने को बहुत ही सिंपल रखने की कोशिश करती हूँ ड्यूरिंग समर्स। फिर शाम होते ही मसाले आते हैं समोसे एंड एंडिंग माय डिनर विद एग बिरयानी। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।